प्रक्रिया के लिए सर्जन हृदय में छाती के किनारे एक स्टॉप बनाता है। यदि ऐसा है तो हार्ट लंग मशीन शरीर को रक्त और ऑक्सीजन की आपूर्ति करेगी। यदि संकुचित क्षेत्र छोटा है तो सर्जन उसे हटा सकता है। इस आदेश की धारा। और यदि सिकुड़न लंबे हिस्से को प्रभावित करती है तो शेष नसों को फिर से जोड़ दें। एक अलग तकनीक की आवश्यकता हो सकती है। सर्जन संकुचन के चारों ओर रक्त प्रवाहित करने के लिए एक ग्राफ का उपयोग कर सकता है। इसे बाईपास प्रक्रिया कहा जाता है।